तो ये देखें ये दरवाज़ा जो है ना वो बंद हो गया, तो ये चेक कर सकते हैं आप, दरवाज़ा बंद है, बंदे विच गुणिया बिलन। गाड़ी की डूम से वही डूम से की डूम से पड़े ना भाई तेरा भी लोग रोड चाटे दा मोटरसाइकिल फंस गए। गाड़ी भी मेरे ख्याल दी पी है, बत्ती को नजर दी भाई यार इंदी ठीक है ना, फाटक आराम ना क्रॉस करेंगे। इतना नाल पर नजर दी नहीं कैमरे दे विच अगू ठीक कर था हाली तो जब वाला गाड़ी वाला डर वैसे मर जाएगा मेरे सामने। देखो बंदे देखो कितना नाल नाल टपदे पे बस एक वे जल्दी करा थम मेरे को भाला एक गाड़ी हम दी पे वे इधर देखो ये जवान उतो थोड़ा जागी थे बस हाली दे थम मिल शिकवा नजर दी कैली भी विच चौका मार बना विच अरे वाला यार वाला छोड़ पर यल्ला हबीबी फटक पार कर दियो हुण विच वालवन इतना गरीब जगह है। हाँ, अल्लाह दी कसम।